मैं हूं चिश्तिया और आप देख रहे हैं चिश ब्यूटी, जहां हम बात करते हैं फैशन, ब्यूटी एंड डीआईवाईज की। आज जो हम हेयर पैक बनाने वाले हैं वो है आंवला, रीठा और शिकाकाई का। जैसे कि मैंने आपके साथ टोनर शेयर किया था एंड वो आप लोगों ने नहीं बनाया तो प्लीज़ उसे बना लीजिए, वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है एंड आपके वाइट बालों पर बहुत अच्छा काम करने वाला है। आपके वाइट बालों को ब्लैक करने का काम करेगा एंड साथ ही साथ आपके बालों को घना बनाएगा, मजबूत करेगा, रूट्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी एंड जब हमारी रूट्स स्ट्रॉन्ग होगी तो हमारा हेयर फॉल की समस्या खत्म हो जाएगी और आपके बाल हैं वो सिर में बहुत ज़्यादा थिक होने लगेंगे। तो इसे ज़रूर बनाइए, दिन में एवरी डे आप इसे यूज़ करिए। मैंने वीडियो बना दी है, सब कुछ उसमें क्लियर आपको बताया है, आप लोग उसको ज़रूर देख लीजिए। आपको एंड स्क्रीन में, आई बटन में एंड डिस्क्रिप्शन में सभी जगह उसके लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप प्लीज़ वहाँ जाइए, सिर्फ क्लिक करना है और वीडियो तक चले जाएंगे आप। तो उसे ज़रूर देखिए, उसे टोनर को ज़रूर बना लिए। आपके घर में मम्मी पापा कोई भी ऐसा इंसान होगा ना, उसके वाइट बाल निकल गए होंगे तो उनको ज़रूर बना के दीजिए, बट इसे रेगुलर यूज़ करना है। एक बार में ही आपके वाइट बाल हैं वो काले नहीं हो जाएंगे, इसे रेगुलर आपको यूज़ करना है। कम से कम 3 महीने यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। एंड इसी के साथ मैंने आंवला ऑयल आपके साथ शेयर किया था कि आंवला ऑयल भी आप लोग लगाइए जिससे आपके बाल काले होंगे, तो उस ऑयल को बना लीजिए। मतलब इनको साथ साथ करिएगा, आंवला ऑयल करिए एंड ये जो टोनर बताया मैंने आंवला, रीठा, शिकाकाई का टोनर लगाइए एंड अभी जो मैं पैक शेयर कर रही हूँ ये पैक, इन तीनों को साथ में करना अगर आपके वाइट बालों की बहुत ज़्यादा समस्या हो गई है तो चलिए आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आंवला, रीठा, शिकाकाई का पैक, जो कि बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। आपके बालों को, आपकी रूट्स को, आपकी स्कैल्प को बहुत ज़्यादा नरिशमेंट प्रोवाइड करेगा, हेल्दी बनाएगा, जिससे आपके जो हेयर फॉल की समस्या दूर होगी। बाल आपके वाइट बहुत जल्दी निकल रहे हैं, जैसे असमय निकल रहे हैं, एक एज नहीं है, छोटे छोटे बच्चों के वाइट बाल आ जाते हैं तो बिकॉज हमारे स्कैल्प को अच्छा नरिशमेंट नहीं मिल पाता, हेल्दी चीज़ें हम नहीं खाते, बाहर का जंक फूड बहुत ज़्यादा खाते हैं, उसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स होती है। तो आपको अपनी डाइट भी मेंटेन करनी है, डाइट को भी अच्छा रखना है, हेल्दी रखना है एंड साथ ही साथ आपको ये सारी जो चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ, पैक, टोनर और ऑयल, इनको कंटिन्यू में करना है। ठीक है, तो चलिए वीडियो की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि आज का जो हेयर पैक है उसे कैसे बनाना है और उसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट डालेंगे एंड एवरीथिंग मैं आपको साथ ही साथ बताती रहूँगी। तो चलिए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। और हाँ, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड शेयर टू एवरीवन, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक करके जाइएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस, यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये मैंने आंवला, रीठा, शिकाकाई का पैक बनाया था, जो कि कल वीडियो आपको मिल गई है। आई होप आप लोगों ने वीडियो देख ली होगी, नहीं देखी है तो पहले इस वीडियो को देख लीजिए ताकि आज का पैक आपको अच्छे से समझ आएगा। ठीक है, इसे हमने और जो ग्लास का जार है उसमें ट्रांसफ़र करके स्टोर करके रख दिया था मैंने, और इसे 1 महीने आप आराम से रख सकते हैं फ्रिज के अंदर, और वो सब मैंने आपको पूरी डिटेल से इस वीडियो में बताया है। तो आप लोगों को लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, आई बटन में मिल जाएगा। आप लोग वहाँ जाइए, पहले इसे चेक करिए कैसे बनाना है, क्योंकि इसी को हमें अपने आने वाले हर पैक में डालना है। आंवला, रीठा, शिकाकाई, इसकी गुडनेस मैंने आपके साथ शेयर की है, वो भी सब कुछ उस वीडियो में ही आपको मिलेगी। ठीक है, अभी मैं आपके साथ एक ऐसा हेयर पैक शेयर कर रही हूँ जो कि इंस्टेंटली आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा, आपके बालों को थिक बनाएगा, घना करेगा, लंबा करेगा और बहुत ज़्यादा चमक देगा, यानी आपके बालों में एक शाइनिंग आएगी, नेचुरल शाइनिंग। ठीक है, तो चलिए वो देख लेते हैं उस पैक को बनाना कैसे है। बट इस वीडियो को पहले ज़रूर देखिएगा, अगर आपने नहीं देखी है तो तभी आप समझ पाएंगे कि हमें इस पैक को कैसे रेडी करना है। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं आज के पैक में क्या क्या इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं हम, उसके सारे गुडनेस मैं आपको साथ ही साथ बताती चलूँगी। तो यहाँ पर आप जो देख रहे हैं, मैंने ये जो पैक बनाया है इसका हमें 2 चम्मच ले लेना है। आने वाले हर पैक में हम इसे यूज़ करने वाले हैं क्योंकि ये बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पर मैं 2 चम्मच लूँगी। आपके शॉर्ट हेयर हैं तो आप 2 चम्मच तो ले ही लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर 2 स्पून हमने लिया है और लोहे की कढ़ाई में ही भिगाइए। ज़्यादा मतलब आप ये ध्यान रखिए, अगर आपको काफ़ी ब्लैक हेयर चाहिए, आपके वाइट हेयर की समस्या है ना, तो हमेशा हर पैक को लोहे की कढ़ाई में ही भिगाया करिए। ठीक है, तो यहाँ पर 2 चम्मच ये लिया है। एंड नेक्स्ट जो मैं ले रही हूँ वो है मेहंदी पाउडर। तो मेहंदी पाउडर जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो है कलश मेहंदी। यहाँ पर ये बहुत अच्छी मेहंदी है, इसका कलर काफ़ी डार्क आता है एंड काफ़ी टाइम तक बालों पर टिका रहता है। मेहंदी आपके बालों में एक चमक देती है, नेचुरल चमक लाती है, बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं, सिल्की हो जाते हैं,
स्मूथ हो जाते हैं, है ना, इसलिए हमने इसे 2 चम्मच ऐड किया है। नेक्स्ट ले रही हूँ मैं हिबिस्कस पाउडर। हिबिस्कस गाइज आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। ये आपकी हेयर ग्रोथ को बहुत तेज़ी से प्रमोट करता है, स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, आपकी जो रूट्स है उसमें जो ब्लड सर्कुलेशन है उसे इम्प्रूव करता है, रूट्स को स्ट्रॉन्ग करता है, एंड स्प्लिट एंड की समस्या है तो उसे जल्द से जल्द दूर करता है, और ड्राई एंड डैमेज हेयर हो तो ज़रूर आपको हिबिस्कस यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट हम ले रहे हैं मेथी दाना पाउडर। मेथी दाना गाइस बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है जो कि आपकी हेयर की इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, आपके ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज़ करता है, जिससे हमारे हेयर स्ट्रॉन्ग होते हैं, हमारे बाल्डनेस या गंजेपन की शिकायत दूर होती है। तो इसे ज़रूर इंक्लूड करना अपने हर एक पैक के अंदर। नेक्स्ट हम ले रहे हैं भृंगराज पाउडर। भृंगराज एंटी बैक्टीरियल होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, यह आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, आपकी ग्रे हेयर की समस्या दूर होती है, बाल स्ट्रॉन्ग बनते हैं, घने बनते हैं, स्मूथ सिल्की होते हैं। तो इसे भी हम यूज़ कर रहे हैं, सभी के मैंने 2-2 चम्मच के करीब लिया है। नेक्स्ट हम ले रहे हैं नीम पाउडर। नीम पाउडर गाइज अभी समर है और काफ़ी मतलब स्कैल्प में है ना इचिंग वगैरह रहती है, तो आप लोग नीम पाउडर ज़रूर यूज़ करिए, क्योंकि ये एंटी बैक्टीरियल होता है, एंटी फंगल और एंटी वायरल होता है, एंड आपके बालों को काफ़ी अच्छा स्मूथ बनाता है, सिल्की बनाता है और स्ट्रॉन्ग बनाता है, इचीनेस की और जो खुजली या कुछ भी एक्ने आ जाते हैं ना उनको दूर करता है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट के मैंने 2-2 स्पून इसमें ऐड किए हैं, ठीक है। एंड सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है, एंड आप नॉर्मल जो वाटर होता है उस वाटर को इसमें डालकर कर सकते हैं। आप इसमें चाहें तो ब्लैक वाटर का पानी भी बना सकते हैं। ब्लैक वाटर यानी कि जो मैंने आपके साथ शेयर किया था चाय की पत्ती का, वो भी आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये हमारा पैक रेडी हो गया है, और इसे बनाकर आप आधे घंटे या 10 मिनट रख दीजिए। उसके बाद में अपने पूरे स्कैल्प पर इसे लगाइए। यहाँ पर एक इंग्रेडिएंट और मैं ऐड कर रही हूँ, कोकोनट ऑयल। ये कोकोनट ऑयल आपके बालों को काफ़ी सिल्की स्मूथ करेगा, बिकॉज़ कोकोनट ऑयल आपके एक अच्छा मॉइस्चर बना के रखता है बालों में, इसलिए हम इसे ऐड करेंगे। क्योंकि कई बार हम जो भी पैक बनाते हैं उस पैक को लगाने के बाद वो ड्राई होना स्टार्ट हो जाता है, जब हम वॉश करेंगे ना तो फिर हमारा हेयर फॉल होने लगता है। इसलिए हमेशा थोड़ा सा ऑयल किसी भी पैक में हम डाल देंगे, चाहे तो ऑलिव ऑयल डाल लीजिए, चाहे तो कोकोनट ऑयल, बट समर है तो हम कोकोनट ही यूज़ करेंगे, ठीक है। एंड थोड़ा थोड़ा पानी कर मैंने इसे अच्छे से पूरा एक पेस्ट बना लिया है, जो कि एक पेस्ट की कंसिस्टेंसी आ जाए ऐसे आपको बना लेना है। एंड गाइस मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ, इस पैक की एप्लीकेशन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बड़ी हो चुकी है, तो अब मैं एप्लीकेशन दिखाऊंगी तो और ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, इसलिए आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका एप्लीकेशन ज़रूर दिखाऊंगी, ठीक है। एंड ये हमारा पैक रेडी हो गया है, और आप लोग प्लीज़ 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 जो भी मेरे चैनल पे आए हैं, प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब किए बगैर बाहर मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, एंड सभी के साथ में शेयर ज़रूर करिएगा, एंड लाइक कर दीजिए वीडियो पसंद आई है तो, और मुझे थोड़ा सा अप्रिशिएट किया करिए ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आऊँ, बिकॉज़ बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, सीरियसली इतनी मेहनत लगती है कि मैं आपको बता नहीं सकती। अभी मैंने वीडियो अपलोड की थी आज ही, और वो वीडियो पता नहीं आई डोंट नो क्या इसमें एरर आया, उसकी वजह से वीडियो पूरी नहीं चल रही थी, और आप लोगों ने ही मुझे कमेंट किया कि दी वीडियो नहीं प्ले हो रही है। इसलिए आप सोचो मैंने इस वीडियो को फिर से पूरा बनाया है, आप सोचिए मेरी डबल मेहनत लग गई। तो इस पर इतने लाइक दे देना कि यार मैं मतलब मेरी जो मेहनत है वो सफल हो जाए प्लीज़, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ बोलूँगी, जितने भी आप लोग वीडियो को वॉच करते हैं देखते हैं, एक कमेंट ज़रूर छोड़ दिया करिए, क्योंकि कमेंट करने से मुझे पता रहता है कि आप लोग कौन हैं। अदरवाइज़ आप वीडियो देख कर जाते हो, मुझे नहीं पता होता है कि आप लोग कौन वीडियो वॉच कर रहे हैं, क्योंकि मैं जब भी अपने चैनल पर कोई भी गिव अवे लेकर आती हूँ तो मैं उन्हीं को सेलेक्ट करती हूँ जो मुझे रेगुलर बेसिस पे कमेंट करते हैं। लेकिन आप लोग अगर रोज़ देखते हो और कमेंट नहीं करोगे तो यार मुझे नहीं पता चलेगा ना कि आप लोग मेरे चैनल से जुड़े हुए हो। इसलिए हर कोई वीडियो देखने के बाद एक कमेंट छोड़ दिया करिए, कुछ भी लिख दो, एक कमेंट छोड़ दो, ताकि मुझे रहे कि हाँ आप लोग मेरे से जुड़े हुए हैं, आप मेरी हमेशा वीडियो देखते हैं और उसे ट्राई करते हैं सब कुछ, ताकि जब भी गिव अवे आएगा या कुछ भी होगा तो मैं आप लोगों को उसमें से सेलेक्ट कर पाऊँ, ठीक है। क्योंकि काफ़ी लोग मुझे जो करते हैं रेगुलर बेसिस पे उनका तो मुझे पता है कि हाँ एवरीडे जिनका कमेंट आता है, लेकिन जो रेगुलर देखते हैं बट कमेंट नहीं करते यार उनका कैसे पता चलेगा ना। तो इसलिए क्योंकि मेरा 50K जैसे ही सब्सक्राइबर कंप्लीट होगा तो मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा कुछ नया लेकर आने वाली हूँ, और अपनी खुशी से दूँगी, कोई गिव अवे नहीं होगा, बस मैं अपनी खुशी से दूँगी, जो मेरे से कंटिन्यू कनेक्ट रहते हैं हमेशा
हमेशा उनके लिए, ठीक है। तो चलिए मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलना, लाइक ज़रूर कर देना और बस इसी तरह से लव एंड सपोर्ट देते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।